क्या आपके कान में कभी कभी ऐसी आवाज आती है? पर ये आवाज किस चीज की है और कहाँ से आती है? इसे टिनेटस कहते हैं। जब हमारे कान में कोई आवाज आती है तो कान इस आवाज को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देते हैं ताकि ये सिग्नल ब्रेन के पास पहुंच सके। अब इस आवाज को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करने के लिए कान का एक मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट कोकोलिया काम आता है। इस कोकोलिया के अंदर छोटे छोटे सेल्स होते हैं जो आवाज के हिसाब से वाइब्रेट करते हैं और आवाज को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देते हैं। और कोई बार हम ज्यादा देर तक तेज आवाज सुनते हैं तो ये छोटे छोटे सेल्स डैमेज हो जाते हैं जिससे ब्रेन को ये पता ही नहीं चलता कि हम कुछ सुन रहे हैं या फिर नहीं सुन रहे, पर इसीलिए ये वाली आवाज आती है।